मेरा नाम रेनू है, ये मेरी मम्मी है और इनको हम विशाल नगर रोहतक से हैं। इनको बुखार, जुकाम, खांसी और सांस लेने में बहुत सारी दिक्कत हो रही थी, तो हम यहाँ सन फ्लैग हॉस्पिटल में आए और इनका इलाज डॉक्टर परवीन अहलावत से चल रहा है और यहाँ का जो स्टाफ है वो भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ की नर्स, डॉक्टर, जो भी केयर है, सब कुछ काफ़ी अच्छा है। और जैसे कि लंच है मॉर्निंग में या फिर शाम को है डिनर वगैरह, सब बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर देखभाल की जा रही है। थैंक यू।